हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आप लोग का स्वागत है। एक नोकिया का मोबाइल लेके आए हैं। इसमें प्रॉब्लम है, नो आवाज़ आ रहा है, नो आवाज़ आ रहा है, यानी रिंगर प्रॉब्लम है। इसका रिंगर प्रॉब्लम है। अब देखते हैं रिंगर प्रॉब्लम है कि कहीं से ट्रैक वगैरह कटा है या क्या प्रॉब्लम है। चलिए काम की बातें करते हैं और दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम है। देखिए साउंड को ज़्यादा कर रहे हैं, कम कर रहे हैं, हाई लो कर रहे हैं, फिर भी हाई किए, लो किए, देखिए हाई कर रहे हैं, देखिए नहीं बज रहा है। चलिए इसको खोलते हैं, ओपन करते हैं मोबाइल को और देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। हमारे वीडियो का सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। चलिए देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। मोबाइल को ओपन करके देखते हैं, रिंगर चेंज करना होगा या क्या करना होगा, देख लेते हैं। आपके सामने खोल रहे हैं। सबसे पहले जो इसमें लगा है रिंगर, उसी को पहले चेक करेंगे। जो स्पीकर लगा हुआ है इसमें रिंगर, उसी को पहले चेक करेंगे, उसका सही है या ख़राब है। उसके बाद में पता चल जाएगा कि क्या प्रॉब्लम है। अगर उसका रिंगर सही होगा तो फिर दूसरा प्रॉब्लम कुछ होगा, ट्रैक कटा होगा या कहीं कोई चीज़ का जरूर कुछ प्रॉब्लम होगा। सामने देखिए, आप सामने ही काम कर रहे हैं। छोटी सी वीडियो है, कोई ज़्यादा बड़ी वीडियो है नहीं। चलिए देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। पहले इसका रिंगर को चेक कर लेते हैं, पुराना रिंगर। अब देखते रहिए, हम बता रहे हैं। देखिए बीप नहीं दे रहा है, यानी इसका कॉइल कट चुका है। इसका कॉइल कट चुका है। इसको दूसरा रिंगर न्यू लगाते हैं, उसमें चेक करके देखते हैं। न्यू लगाने के बाद में ऐसे तो डिक्लेयर पता चल गया इसका रिंगर ख़राब है। देखिए न्यू लगा रहे हैं। न्यू लगाने के बाद में क्या प्रॉब्लम होता है, सॉल्व होता है या नहीं होता है, आप लोग वीडियो को पूरा देखिए। तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा कर ऑल में सेट कर दीजिए, ताकि नई वीडियो लेते आते हैं। जो भी वीडियो हो, बड़ी हो वीडियो हो, छोटा वीडियो हो, बड़ा काम हो या छोटा काम हो, अच्छा काम करते हैं। जो भी काम आपके सामने दिखा के करते हैं। चलिए देखते हैं, बैटरी लगा लेते हैं एक बार। बैटरी लगा के चेक कर लेते हैं, पूरा नेट वगैरह टाइट कर लेते हैं। क्योंकि नोकिया है ना, ये चाइना मोबाइल नहीं है ना कि वायर को सोल्डिंग कर दिए, वो चालू हो गया, बजने लगा। ऐसा नहीं है। नोकिया में क्या है कि जब तक नेट टाइट नहीं कीजिएगा नट को, तब तक पता नहीं चलेगा कि क्या है, बज रहा है नहीं बज रहा है। फिर दबा के रखना पड़ेगा। इसीलिए इसको पूरी तरह से टाइट कर लेते हैं। काम हो गया तो फिर दोबारा टाइट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, इसीलिए टाइट कर रहे हैं। नहीं बजेगा दोबारा खोलेंगे, दोबारा ओपन करेंगे। हेलो दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा के ऑल में सेट कर दीजिए। तो कोई भी वीडियो छोटा और बड़ा नहीं होता है, काम तो काम होता है ना। छोटे से न बड़ा तक पहुंच गए हैं आप लोग, या कोई भी टेक्नीशियन पहुंचे हैं, मोबाइल टेक्नीशियन पहुंचे हैं, छोटे से न बड़े तक पहुंचे हैं। इसलिए कभी कभी छोटे को भी याद करना चाहिए, क्योंकि छोटे से ही सीख मिला है सभी टेक्नीशियन को, मोबाइल टेक्नीशियन को। चलिए देखिए, सिम लगा लिए, अब ऑन करके देखते हैं। पता चल जाएगा, ऑन रहते ही नोकिया बजता है। कोई भी मोबाइल अधिकतर तो ऑन करते ही साउंड दे देता है। पर देखिए बज गया तो क्या हो गया, नहीं बजा तो नहीं हुआ।
ठीक है, इसको रिंग में बजा के देख लेते हैं एक बार। अच्छा, मेरा रिंगर ठीक था, न्यू था, चेक करके लगाए हैं। चलिए देखिए। हाँ, बजने लगा। ठीक है, ओके हो गया दोस्तों। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा कर ऑल में सेट कर दीजिए, ताकि नए नए वीडियो लेके आते हैं। जय हिंद, जय भारत।